हेलो तो गाइस, के साथ सभी लोग, मैं आयान और आप देख रहे हो मोहम्मद आयान खान का एक और अनबॉक्सिंग वीडियो। तो गाइस, मैंने कुछ दिनों पहले एक लाइट मंगवाया था मीशो से। तो गाइस, अब मेरा ऑर्डर आ चुका है, तो चलो इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो, एंड ये देखो गाइस, अंदर से ऐसा कुछ लाइट है। ये देखो, ऐसा एक पैकेट में आया है गाइस ये लाइट। अभी इसका टेस्टिंग भी करेंगे, तो चलो पहले इसे खोल लेते हैं। यहाँ से खुला हुआ है। हो गया। ये देखो गाइस, कुछ ऐसा दिखता है। ये कुछ ऐसा दिखता है यार ये गाइस, ऐसा लाइट में। चलो अब इसे देखते हैं कि ये कैसा जलता है। तो गाइस, मैंने अभी लाइट को ले लिया है इसको टेस्टिंग करने के लिए। और रुको, मैं इसको यहाँ रखता हूँ, इसको निकाल के यहाँ लगाता हूँ। एंड अब इसको लेते हैं यार, खाली इसका प्लग ये रहा। तो ये लगा दिया मैंने इसका प्लग। एंड ये देखो गाइस, कुछ ऐसा जल रहा है। इसका मोड भी है, और को मैं आपको दिखाता हूँ। ऐसा ऐसा करके जलता है ये। मेरा फेवरेट ऐसा वाला है गाइस, जो धीरे धीरे बंद होता है फिर चालू होता है। तो गाइस, आज के अनबॉक्सिंग वाले वीडियो में बस आज के लिए बस इतना ही। मिलता हूँ आपको अगले अनबॉक्सिंग वीडियो में। एंड बाय।